ओह ये क्या है? ये तो मुझे कार है। वाह, कार के ऊपर बैठा दिया हमने शेर को। वाह बहुत मजा आएगा। चलो शेर चलेगा अपने दोस्तों से मिलने। आगे लाओ इनको, यहाँ पर लाओ। वाह ओ ये देखो, ये भालू कहाँ चढ़ के बैठा है भाई। ओ वाह, भालू के हाथ में तो कैमरा भी है। ओके चलो शेर और भालू को मिला दो, दोनों की दोस्ती करा दो। वाह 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 वाह, ये क्या है? ओ नो, यहाँ तो बहुत सारे टॉय हैं। चलो इनके साथ खेलेंगे। ओ बहुत मजा आएगा। ओके कार को हमने देख लिया है, चलो इस बस को चला के देखते हैं। अभी बहुत मजा आएगा। वाह ओके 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 चलो इसको चला के देखते हैं ऐसे करके। और ये रहे बहुत सारे जानवर रोड के ऊपर। चलो ओके बस नहीं जा पाई क्यों भाई? बस जा क्यों नहीं पा रही है? चलो बस यहाँ तक गई। ओके चलो इस कार को चलाओ। ओ 1 2 3 गो। ओ ये चोट लग गई, चोट लग गई, जानवर के चोट लग गई। चलो दूसरी कार निकालो, इसको चला के देखते हैं क्या होता है। ओके छोड़ दो। ओ वाह, कार के ऊपर कार चढ़ गई। ओके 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 ये कार को मैं चलाऊंगा। 1 2 3 गो। ओ नो, कार के ऊपर कार। वेरी नाइस, बहुत मजा आ रहा है प्यारे बच्चों। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलाओ इस कार को भी चलाओ। सब्सक्राइब कर दिया बच्चों ने चैनल। वाह ओके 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 चलो मैं पहले वाली ट्रैक को साफ करता हूँ, फिर खेलेंगे आगे। ओह क्यों मार रहा भाई, क्यों मार रहा? जानवरों को क्यों मार रहे हो? ओके एक लाते हैं डंपर। ओके चलो इस डंपर के अंदर भर देते हैं सारे टॉयज को, बाद में हम इनको छोड़ देंगे कहीं पे जाके। ओके चलो और देखते हैं और क्या क्या है हमारे पास। ओ वाह स्कूटर है, स्कूटर को चला के देखते हैं। 1 2 3 गो। ओ वाह स्कूटर बड़े प्यार से साइड में निकल गया। ओके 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 ये रही एक बाइक। चलो बाइक तुम भी चलो। ओ बाइक नहीं चलती है तो फिर यहाँ पे चला जाएगा। और हमारा डंपर भी भरने वाला है कुछ देर में। चलो वाह बहुत मजा आ रहा है प्यारे बच्चों। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ओके घेर दिया, हमारी कार ने 2 जानवरों को घेर दिया। चलो इसको यहाँ पे रख देते हैं। ओके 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 चलो ये हमने टॉय फिर से लगा दिए हैं, छोड़ दो। चलो वापस से जाएगी ये बाइक। ओ बाइक ने हाइना को गिर ही नहीं पाई। चलो कोई बात नहीं, बाइक को यहाँ पर रख दो। ओके अब बारी है लाल रंग की कार की। कार ने ये कार पलट गई, कार पलट गई, कार पलट गई। अब बारी है नीले कलर की बाइक की। चलो बाइक ने हाइना को गिर दिया। वेरी नाइस, ये अच्छा हुआ। चलो बाइक को यहाँ पर रख दो। ओ हमारा डंपर तो फुल हो गया। ओके डंपर को लेके चलना होगा, छोड़ना होगा आगे जाके। पिप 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 पिप। चलो डंपर को यहाँ खाली कर दो। ओके वाह डंपर को लेके चलो वहाँ पे, डंपर को लेके चलो। पिप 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 पिप। ओके चलो इससे खेलेंगे सबसे लास्ट में, पहले छोटे छोटे बाइकों से खेलते हैं। चलो अब यहाँ पे देखते हैं, बाइक को लाके खेलते हैं। चलो कार को चलाओ। ओके ए वाह कार को चली गई कार यहाँ पे। ओके चलो इस बाइक की बारी है। 1 2 3। बाइक चलेगी भी कि नहीं चलेगी? हटाओ, ये बाइक तो बेकार है, हटा दो इसको। इसकी देखते हैं चला के। ओ ये भी नहीं चल पा रही है, चलो इसको भी हटा दो। ओ ये बाइक में क्या हो गया भाई, ये बाइक नहीं चल पा रही है। चलो बाइक को हटा दो यहाँ पे। सबसे अच्छी मुझे कार लगती है। वाह कार ने देखो कितनी तेजी से गई और एक को गिरा भी दिया। ये बाइक नहीं जा पाई, कोई बात नहीं। ये 1 2 3 गो। ओह ये कार भी खराब निकल गई। ओके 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 चलो इस कार को चलाओ। ये कार कहाँ घूमने जा रही है? घूमने नहीं जाना है भाई, वहाँ पे जाके टक्कर मारनी, रोड पे चढ़ना। चलो 1 2 3 गो। चलो इसको उठा के रख लो। अब बारी आती है बाइक की। चलो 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 वाह 1 2 3 गो। बाइक भी टूट गई, बाइक भी टूट गई। ओके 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 अब बारी है इस वाली कार की। ये कार बहुत सही गई। ओ ओ ओ मज़ा आया, मज़ा आया, बहुत मज़ा आया प्यारे बच्चों। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय बाय, बाय बाय। ऐसे खेलते हैं हम। चलो टाटा बाय बाय। बहुत सारे टॉय हैं, खेलते रहेंगे।